देखिए, आज मेरे पास ये बुलेट आई हुई है और BS6 की बुलेट है, 2022 मॉडल है। इसके अंदर जो प्रॉब्लम आया है मैं आपको वो दिखा दूं। ये सामने से जो है बाइक टकरा गई है और टकराने के बाद क्या है, ये सब हमारा टेढ़ा हो गया। हम देख पा रहे हैं ये टेढ़ा हो गया और ये सॉकर जो है हमारा प्रॉपर तरीके से ये जो है पूरा इधर सट गया है। आपको दिखा दूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चीज़ जो है ना हमारा बिल्कुल सट गया है, यानी कि हैंडल मोड़ने में काफ़ी दिक्कत हो रहा है। तो ये चीज़ जो है ना पूरा आज हम लेथ पर इसे कैसे सीधा करवाएंगे, कैसे रिपेयर करेंगे, पूरा हम आपको डिटेल्स में दिखाना चाहते हैं। किस तरीके से खोला जाता है, किस तरीके से फिटिंग किया जाता है। जैसे कि हम लोग बाइक का सॉकर टेढ़ा होता है तो सीधा करवाते हैं, उसी तरीके से इसका भी पूरा सॉकर बैंड हो गया और इसको हम उसी तरीके से खोलेंगे पूरा स्टेप बाय स्टेप और फिर इसको सीधा करवाएंगे। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ और आपको मैं खोल कर दिखाता हूँ कि किस तरीके से खोला जाता है और कैसे सॉकर बैंड जो हुआ है इसको सीधा करें। और ये मडगार्ड सब देख पा रहे बिल्कुल पचक गया है, सामने से बाइक एक्सीडेंट की है। तो चलिए मैं खोलता हूँ और आपको दिखाता हूँ।
यहाँ थोड़ी देर घंटी फिर बोला प्रॉपर तरीके से अब हमारा बाहर हो गया। और आपको मैं दिखा दूं सॉकर किस तरीके से बैंड किया हुआ निकला। देख पा रहे हैं सॉकर देखिए बिल्कुल जो है टेढ़ा हो गया है और बहुत ही मुश्किल से निकला, यानी काफ़ी ठोकना पड़ा। आप देखिए ही पूरा दोनों का दोनों बिल्कुल जो है बैंड हो गया है आगे से। और टी तो हमारा बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये चीज़ पूरा बैंड हो गया था। तो अब जो है हम इसे लेथ से सीधा करवाएंगे और उसके बाद फिर हम फिटिंग करेंगे और आगे का प्रोसेस आपको दिखाएंगे।